भुक्ति मुक्ति देने वाले रूप अति सुंदरम, भक्तों से जो प्रेम करते तीनों लोकों में बसे। कमर बंद घंटियों से सात स्वर जो गूंजते, काशी के हैं आदिनाथ काल भैरवम भजे। धर्म की जो रक्षा कर अधर्म को विनाशते, आत्मा को कर्म बंधनों से वो निवारते। सुनहरे सर्प को अपने तन पे है जो धारते, काशी के है आदिनाथ काल भैरवम भजे। रत्न जड़ित चरण पादुका उनके पैरों में, शाश्वत वो इष्ट देव कामना पूर्ण करे। मुक्ति दाता है वो अहंकार यम का भंग करे, काशी के है आदिनाथ काल भैरवम भजे। काल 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 भैरवम, काल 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 भैरव, काल भैरवम भजे, काल भैरवम भजे। ओम नमः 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 शिवाय। जिनके हास्य की ध्वनि मन की भ्रांतियां हरे, दृष्टिपात मात्र से हमारे पाप नष्ट करे।